गलौटी, क्योंकि भगवान के घर में दे रहे अंधेरे उन्हें गलौटी कबाब के। सालों बाद उन्होंने मशरूम गलौटी, राजमा कसौटी कह रही हूँ गलौटी ये निकाली है। So today I am at Dhaba. बाबा का ढाबा नहीं भाई, हाथ जुड़ा कि हमने उससे कोई मदद मांगी नहीं। अच्छा जी, बिल्कुल ना हम उसके पास गए हैं, बिल्कुल वो खुद हमारे पास वीडियो बनाने आए। सो मूविंग ऑन, मैंने उनकी भी वीडियो बनाई थी और क्या से क्या हो गए देखते देखते, मतलब एनीवे। सो आई एम एट ढाबा, जो जहाँ मेरी गलती नहीं है, मैं आई हूँ। मैं बहुत खुश हूँ, मैं आई आज। जी भैया प्लीज़ लगा दीजिए प्लेट। खाना कितने में आएगा? 15 से 20 मिनट लगते हैं आने के। ओह द शॉट्स आर हियर। तो इसमें सारी मॉकटेल्स होती हैं। सो गाइज लेट मी स्टार्ट। आई स्टार्ट फ्रॉम काला खट्टा, क्योंकि मेरा फेवरेट चुस्की फ्लेवर है। काफी खट्टा। सौरभ यू वांट टू ट्राई? से मांगा तुझे हर पीर बाबा से भी। दिस वन इज गोलगप्पे का पानी जैसा दिखने वाला जलजीरा। बाय गॉड, मेरा पूरा मुंह हिल गया, इतना खट्टा है, काफ़ी ऑसम थी पूरी। मुझे उन्होंने मॉकटेल की वो दे दी है, रेडी कह सकते हैं आप इसे, एंड लुक्स एपिक राइट। तो आप इसमें टेस्ट कर सकते हैं, आपको जो भी चाहिए, वरना अगर आप ज़्यादा लोगों तो ये ऑर्डर करूँगा, भी सस्ता और बढ़िया पड़ता है। सो आई थिंक आई रिकमेंड यू दिस। अब खाना मंगवाते हैं, मुझे बहुत भूख लग रही है। तो गाइज आ गया मेरा खाना। जैसा कि आप देख सकते हैं, मैंने थोड़े थोड़े बाइट्स हर चीज़ के पहले ही ले लिए, क्योंकि इतना ज़्यादा खाना है यार। तो मैं आपको बेस्ट चीज़ें बताऊँ, वो है मटन कलौटी। जब इसको तोड़ा था ना मैंने, इतना अच्छा वो आया था, इतना सॉफ्ट कि मतलब तोड़ने की ज़रूरत ही नहीं थी। इट्स मेल्ट इन माउथ गुड, परफेक्ट टेस्ट, 10 on 10 ऑन दिस प्लेटर। नेक्स्ट अब इस पनीर टिक्का, जो मुझे बहुत अच्छा लगा। ना लाइट में क्या था, मशरूम गलौटी, क्योंकि भगवान के घर में दे रहे अंधेरे उन्हें गलौटी कबाब के। कुछ सालों बाद उन्होंने मशरूम गलौटी, राजमा कसौटी कह रही हूँ गलौटी जैसे चीज़ें निकाली थी। मशरूम गलौटी, आई स्वेयर यू आर नॉट मिसिंग एनीथिंग वेजिटेरियन। दिस इज रियली रियली गुड। अब ट्राई करते हैं हम चिकन टिक्का। ओहो हो, तंदूर में परफेक्टली ऊपर से क्रिस्प हुआ है, अंदर से सॉफ्ट जूसी। स्टार्टर्स में वेज में इनके पास और वेज कबाब है, सोया चाप है, पनीर के 2 टाइप है, अफगानी चिकन है, काफ़ी कुछ है यार, सीख कबाब है। अब करते हैं मैं मेन कोर्स। मेन कोर्स दिखा दो, ये है बाल्टी मीट, जो एक्चुअल में बाल्टी में सर्व होता है, इट्स मटन। फिर यह है बैगन का भरता, जो और अच्छे कनस्तर, पता नहीं से क्या बोलते हैं। अगर आपको पता तो प्लीज़ कमेंट करके बता देना मुझे किसमें सर्व होता है। हमारा फेवरेट, मेरा फेवरेट, सबका फेवरेट बटर चिकन, दाल मखनी एंड छोले, पिंडी छोले, सर्व विद रियली क्यूट नाइस ब्रेड्स। सबसे पहले मैं ट्राई करूँगी, नो पॉइंट्स ऑफ गेसिंग, बटर चिकन। परफेक्ट बटर चिकन एवर। ऑनेस्टली मुझे ऐसी बटर चिकन पसंद है, स्पाइसी हो, मसाले हो, मुझे मीठा वाला जमता नहीं ज़्यादा, और ये वाला मुझे बहुत अच्छा लगा। द नान इज़ ऑल्सो वेरी नाइस, वेरी सॉफ्ट। वरना जितनी मैंने फोटोज़ ली ना, अभी तक से पापड़ बन जाना था, तो काफ़ी अच्छे है यार। दाल मखनी
बहुत गर्म थी। वेरी नाइस, सिल्की टेक्सचर, वेरी स्मूथ, परफेक्ट। करते हैं बाल्टी मीट ट्राई। और गाइस मैं झूठा नहीं कर रही, सौरभ और मैं एक बार झूठा खा लेगा, हमारे में जमता हो गया। अबे तरीका है, मुझे सिर्फ तेल तेल आ रहा है। बिल्कुल देसी टेस्ट है इसका, खूब हिंदी में बोलते हैं खड़े मसाले वो डाले, काफ़ी अच्छा टेस्ट है, अच्छे मसालेदार हैं। उस पर मीट लवर, आई डेफिनेटली रेकमेंड यू दिस। इफ़ यू आर अ वेजिटेरियन मैं आपको डेफिनेटली रेकमेंड करूँगी प्लेटर विद दीज कबाब्स आर अ मस्ट। बटर चिकन तो हमेशा ही ऑसम होता है। सो यप, दैट्स ऑल। अब मिलते हैं हम आपको डिज़र्ट्स में। सौरभ तुझे रिव्यू देना थोड़ा, अब देंगे सौरभ थोड़ा सा रिव्यू। मैंने खा ली मटका कुल्फी जो काफ़ी ज़्यादा सही थी। मैंने खाई है झूठी। अरे मैंने 1-2 बाइट खाए हैं यार, मुझे पता टेस्ट में अच्छी थी। और ये है गाजर का हलवा, नहीं सॉरी बादाम हलवा, जो बहुत ज़्यादा अच्छा है। मतलब इतना उन्होंने घी डाला है, इतना घी डाला है, लगता है इनकी अलग ही कोलैबोरेशन चलती है किसी घी ब्रांड के साथ, इतना घी डाला है। लेकिन टेस्ट बहुत अच्छा है, बिल्कुल अच्छा शुद्ध घी टाइप तो लग रहा है। और ओवरऑल मुझे खाना में बहुत अच्छा लगा। इनका बूफे भी होता है जैसा कि मैंने पढ़ा है इधर, वो है 649 में, काफ़ी कुछ खाने को मिलता है भाई लोग, काफ़ी कुछ। तो आई थिंक इट्स क्वाइट अ स्टील, नहीं लग रहा आप इधर आओ और खाओ तो। बूफे में भी मस्त है और अला कार्ट तो मैंने आपको बताया क्या क्या मस्त है। सो कम विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली एंड एंजॉय। ऑल्सो लाइक एंड कमेंट एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। देखो मेरे 100 के करवा दो, अब ना मेरा वो हो रहा है, सैड हो रही हूँ यार, बस सैड हो रही हूँ मैं, बस करवा दो यार बस। भगो मैं सॉरी बंद कर वीडियो, मेरी जुबान जल गई।